Greetings for the day, students. I am Simran Kaur here with another presentation on what is impressive web designing. In the last class, we all understood how is web working. When we spoke about how the client and server are working or are communicating with each other, we understood two words in the last class. One is the request, that is client, you know, taking, or client is giving to the server, and server is responding. When we say server is giving the response to the client, how it is being done, we understood there is a need of certain protocols to be followed when the client and server is communicating with each other. Other than that, we understood what is the major components that are being used inside web. So last class, we understood what is a web page, what is a website. Other than that, what is a web browser we spoke about. Next, we understood how is web server working with this. How can, the major part of URL that we spoke about, that was uniform resource locator, what is the job of URL. With that, we understood what is the protocol being used when client and server is communicating. We spoke about HTTP. In the same manner, lastly, where we ended the first class of impressive web designing was what is the use of HTML in website making. So today we'll be starting with what is the basic structure to create a web page. With that, we'll be able to understand what is the scripting language that is widely used when we are talking about website designing. So we'll start with HTML. So in your syllabus, we'll be majorly focusing upon HTML5. But when we say HTML, we need to understand that how HTML is working and where it came, from, what is the origin of HTML. So we'll majorly focus on all these things, all these areas inside this particular presentation. So starting with how the application or a website is running. So, there are certain layers when we speak about our web. Hum jis layer pe kaam karta hai, lastly told you that we are on the application or the creamy layer of the internet, where we are not, in that area to understand ki client kaise request kar raha hai, client ko services kaise provide ho rahi hai, we are not understanding that. But now when we are teaching, when we are learning how is website being designed, we need to understand what are the major categories of a particular website designing. So very first thing that I told you, that the smallest element of a website is nothing but a web page, and inside the web page you are supposed to write what you need to show to your users. So the content of the website. So when I say content, actually I am talking about HTML. There it comes into picture. Aap अपने वेबसाइट पे क्या दिखाना चाहते हो आपके यूजर्स पे, दैट इज नथिंग बट द कंटेंट. आई टोल्ड यू HTML इज डीलिंग विद टू मेजर फैक्टर्स, वन इज द कंटेंट एंड सेकेंड इज द लेआउट, राइट. अब हम जब लेआउट की बात करते हैं, यानी हमें अपने कंटेंट को किस तरीके से अपने यूजर्स को प्रेजेंट करना है, इन दैट केस मेजरली in this era we are using CSS. So CSS is nothing but cascading style sheet. We'll be learning it in the next contents of the syllabus. As of now, you need to understand the three behaviors of a website. One is nothing but the content. Aap kya dikhana chahte ho, what is the content of your web page. Second layer presentation ka aata hai, present kaise karoge. How can you add animations to your website? कैसे आप उसको और interactive बना सकते हो for the users? And lastly is nothing but the behavior. Behavior मतलब क्या होता है? आपके अगर website पे there are certain things to that is clickable, right? There are certain buttons to get yourself registered. There are certain things that needs an interaction between the user and that particular website. तो ये behavior आपकी जब website आपको दिखाती है, वो आप किसकी help से करते हो? Generally it is done with JavaScript, that is called as JS. So this is the three categories. When you learn the website designing, you need to learn all these three categories of a website designing theme, you can say. Next, starting with your content, that is HTML. HTML stands for Hypertext Markup Language. ठीक है? अब Hypertext Markup Language, these are the four basic
terms that you know designs HTML. HTML क्या है? तो HTML came into picture. This is nothing but a language that is being designed to write web pages. वेब पेजेस को लिखने के लिए एक लैंग्वेज डिजाइन की गई और जनरली हम इस लैंग्वेज को स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज बोलते हैं. इन द लास्ट क्लास ऑल्सो आई टोल्ड यू दैट स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज इज नेवर कॉल्ड एज प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. दिस इज जस्ट टू राइट द स्क्रिप्ट्स, यानी आपका कंटेंट लिखने के लिए एक पर्टिकुलर लैंग्वेज को डिजाइन किया गया है एंड दैट लैंग्वेज इज कॉल्ड एज HTML. Now if I say कि HTML कहाँ से आया, what can be the origin? So it was introduced by Tim Berners-Lee. This is the man who actually, you know, came with an idea of HTML. अब HTML जब हम बोल रहे हैं, क्यों उसको स्पेसिफिकली HTML बोला जाता है, वॉट इज द मेजर यू नो रोल ऑफ दिस फुल फॉर्म, तो वील अंडरस्टैंड हाइपर टेक्स्ट. नाउ दीज टू वर्ड्स वील अंडरस्टैंड सिंगुलरली, हम कैसे उसको अंडरस्टैंड करेंगे, आई टेल यू. हाइपर मतलब आप जब किसी वेबसाइट पे जाते हो, right, when you go to a website you have the authority to travel that website as per your convenience. ठीक है, यानी फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम ऑन अ पर्टिकुलर यू नो वेबसाइट, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं IRCTC की वेबसाइट को सर्व कर रही हूँ, या फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम सर्फिंग Amazon, इफ आई एम सर्फिंग Flipkart, ऑल दीज वेबसाइट्स पर जब मैं सर्व कर रही हूँ तो आई कैन गो टू एनी ऑफ द सेक्शन ऑफ दैट पर्टिकुलर वेबसाइट. ऐसा नहीं बनता है कि यूजर को पहला पेज जो है वो पहला दिखे, उसके बाद ही वो सेकेंड पे जाएगा, आफ्टर रीडिंग सेकेंड ही कैन गो टू थर्ड, आफ्टर रीडिंग थर्ड ही कैन गो टू टेंथ एंड सो ऑन. दिस इज नॉट द थिंग. हाइपर मतलब होता है कि आपकी वेबसाइट को यूजर अपने कन्वीनियंस के हिसाब से देख सकता है. सो इन यू कैन से सिंपलर टर्म्स वी कैन से दैट यूजर इज हैविंग द कन्वीनियंस, और यू कैन से यूजर इज हैविंग द पावर टू गो टू एनी प्लेस ऑन द इंटरनेट. इट इज द यूजर हु कैन नेविगेट टू एनी प्लेस ऑन द इंटरनेट, एनी पेज ऑफ द वेबसाइट, दैट इज कॉल्ड एज हाइपर. जब मैं टेक्स्ट की बात करती हूँ, जनरली हम लोग जब भी कंप्यूटर लैंग्वेज में बात करते हैं तो हम ही ऑलवेज से दैट दिस इज टेक्स्ट, समथिंग दैट इज बीइंग रिटन. ठीक है, अब कंप्यूटर लैंग्वेज में टेक्स्ट मतलब होता है कॉम्बिनेशन ऑफ अल्फाबेट्स. यू कैन से इट कैन बी स्मॉल A to Z, इट कैन बी कैपिटल A to Z. अदर देन दैट इट कैन बी नंबर्स, एनी नंबर. इट कैन बी ऑल्सो यू नो स्पेशल सिम्बल्स आर ऑल्सो इंक्लूडेड इन साइड टेक्स्ट. टेक्स्ट कैन बी एनी थिंग, एनी कॉम्बिनेशन ऑफ वर्ड्स, सिम्बल्स एंड नंबर्स, राइट. सो हाइपर मतलब यू कैन नेविगेट टू एनी पार्ट ऑफ अ पर्टिकुलर वेबसाइट ऑन द इंटरनेट. टेक्स्ट मतलब एनी थिंग दैट इज द कॉम्बिनेशन ऑफ कैरेक्टर्स, इट कैन बी नंबर्स, इट कैन बी सिम्बल्स, इट कैन बी एनी थिंग आउट ऑफ थ्री. नाउ अब आते हैं नेक्स्ट टर्म पे, दैट इज मार्कअप. मार्कअप मतलब क्या? HTML में HTML comes with a power. हम उसको मार्कअपिंग लैंग्वेज इसलिए बोलते हैं क्योंकि there is a certain format that is being used to display the content. और उस format को बोला जाता है, उस procedure को बोला जाता है tags. तो you are मार्कअपिंग the content inside the thing that is called as tag and then you are displaying it. So hypertext markup language. Hyper means navigating to any of the page. Text is nothing but the combination of letters, numbers and symbols. Markuping matlab you are enclosing your content in the terms called as tags and then you are presenting it or you are writing it. So that is why it is being said that it is hypertext markup language. And I told you that it was being designed by Tim Berners-Lee. He was the person who came with the HTML language. So this was the basic idea. HTML is hypertext markup language. Markuping language is nothing but creating web pages in other information that can be displayed in a web browser. This is from Wikipedia I have taken. Now you can see this particular thing when I am talking about this markuping. This is HTML. I told you the three components of a website. Presentation comes with CSS, that is cascading style sheets, and interaction with the website, that means clicking the submit button. After submitting, your information is going to the server. After you being registered on that particular website, you can log in. All these interactions is done with the help of JavaScript. Clear? So next,
वी विल बी अंडरस्टैंडिंग कि इम्प्लीमेंटेशन कैसे होता है HTML का. विल बी फोकसिंग मोर ऑन हाउ डू वी राइट HTML. अब मैंने बोला HTML इज अ स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज, ठीक है. आप कोई भी स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज उठा लो, हर स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज को लिखने के लिए एक टेक्स्ट एडिटर की जरूरत पड़ती है. आप ये कोड लिखोगे कहाँ? नाउ फॉर एग्जाम्पल, अगर आप लोगों को पता होगा कि जैसे सी है, सी प्लस प्लस है, दीज लैंग्वेजेस दे कम विद देयर ओन एडिटर टू कोड. मतलब अगर आपको सी का कोई प्रोग्राम लिखना है, सी प्लस प्लस का कोई प्रोग्राम लिखना है, जावा का कोई प्रोग्राम लिखना है, तो आपको क्या जरूरत पड़ेगी? यू हैव टू गेट दैट पर्टिकुलर कोड एडिटर ऑन योर डिवाइस एंड देन यू नीड टू स्टार्ट राइटिंग द कोड, ठीक है. लेकिन जब हम HTML की बात करते हैं तो HTML इज द सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज. यू डोंट रिक्वायर एनी सॉफ्टवेयर टू राइट HTML कोड. यानी अगर आपको कोई वेब पेज डिजाइन करना है तो आपको किसी भी सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं है. यू कैन डायरेक्टली स्टार्ट कोडिंग. अब टेक्स्ट एडिटर यानी कहां लिखोगे कोड? तो हर ओएस में, एवरी सिस्टम, एवरी डिवाइस, इट कम्स विथ इनबिल्ट टेक्स्ट एडिटर वेर यू कैन राइट द कोड. अगर आपके पास यू नो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस नहीं भी है तो यू कैन डायरेक्टली हैव अ नोट पैड. आपके पीसी पे ऑलरेडी होता है, नहीं नोट पैड है तो यू कैन गेट यू नो वर्ड पैड. नोटपैड, वर्डपैड जनरली विंडोज ओएस के साथ आते हैं. इसके अलावा अगर आप यूबंटू या लिनक्स यूज कर रहे हो तो यू हैव अ गेडिट टेक्स्ट एडिटर इन पर्टिकुलर फॉर्मैट. अदर अगर आप ड्रीमवीवर यूज कर रहे हो तो ड्रीमवीवर इटसेल्फ इज अ यू कैन से अ इनबिल्ट टेक्स्ट एडिटर फॉर्मैट. ड्रीमवीवर हम लोग जनरली टेक्स्ट राइटिंग के लिए यूज किया जाता है. दिस इज अ पर्टिकुलर टेक्स्ट एडिटर बीइंग यूज्ड. अब आप बोलते हो कि मैंने यू नो आई डोंट रिक्वायर अ सॉफ्टवेयर टू राइट HTML, ठीक है. मैंने बोला कि आप आपके यू नो ओएस के साथ जो भी इनबिल्ट एडिटर्स आते हैं आप उसको यूज कर सकते हो. तो मैंने अपने इनबिल्ट नोटपैड में जाके HTML का कोड लिखा. अब मुझे दिखेगा कैसे ब्राउजर पे कि मेरा वेब पेज दिख कैसे रहा है? तो दैट इज द सेकेंड पार्ट ऑफ राइटिंग अ कोड. पहला होता है आपने लिख लिया, उसके बाद होता है उसका एग्जीक्यूशन, ठीक है. एग्जीक्यूशन कैसे करते हैं? पहला जब आपने नोटपैड खोला, उसमें कोड लिखा, तो उसको आपको HTML के लिए स्पेसिफाई करना पड़ता है एक्सटेंशंस. जब मैं एक्सटेंशंस की बात करती हूँ तो देर आर टू थिंग्स टू अंडरस्टैंड. एवरी फाइल ऑन इंटरनेट इज बीन डिफरेंशिएटेड विथ एक्सटेंशंस. इफ आई से इफ आई एम वर्किंग विथ अ वर्ड डॉक्यूमेंट, सो वर्ड डॉक्यूमेंट, एवरी वर्ड डॉक्यूमेंट कम्स विथ अ एक्सटेंशन ऑफ .doc. इन द सेम मैनर अगर मैं PDFs के साथ काम करती हूँ तो इट इज .pdf. हर फाइल के साथ उसका जो इस पर्टिकुलर यू नो सॉफ्टवेयर के साथ वो कोड किया गया है, किस टाइप का डॉक्यूमेंट है, वो डॉक्यूमेंट टाइप हमको हमेशा एक्सटेंशंस बताते हैं. इन द सेम मैनर जब हम HTML का कोड लिख रहे हैं, नोटपैड ओपन किया, HTML का कोड लिखा, सो वी नीड टू सेव इट द फाइल विच इज बिंग ओपन इन विच वी हैव रिटन द कोड. वी नीड टू राइट द कोड एंड सेव दैट फाइल विथ फाइल नेम .html. तब वो ब्राउजर को समझ में आएगा दैट इट इज अ ब्राउजर विंडो फाइल, ठीक है. आपने क्या किया, नोटपैड ओपन किया, कोड लिखा, उसको सेव किया फाइल नेम .html से. अब एग्जीक्यूशन का पार्ट आता है. व्हाट यू विल डू इज यू विल सिंपली क्लिक ऑन दैट पर्टिकुलर फाइल नेम .html, जहां पे भी वो सेव हुआ है वहां पे डबल क्लिक करोगे तो बाय डिफॉल्ट वो जो आपका कोड है वो वेब ब्राउजर में ओपन होगा. अगर नहीं तो यू कैन डू द सेकेंड पार्ट. यू कैन राइट क्लिक ऑन दैट पर्टिकुलर फाइल एंड यू कैन चूज द ऑप्शन ओपन विथ एंड यू कैन चूज एनी ऑफ द वेब ब्राउजर्स व्हाट हैज बीन अवेलेबल ऑन योर डिवाइस, ठीक है. तो बिफोर वी स्टार्ट कोडिंग वी विल अंडरस्टैंड कि HTML की फाइल होती क्या है, लिखते कैसे हैं, एग्जीक्यूट कैसे करते हैं. नेक्स्ट पार्ट, बेसिक स्ट्रक्चर, ठीक है. अब दिस इज द फर्स्ट लाइन विच इज बीइंग रिटन डॉक टाइप HTML, ठीक है. बिफोर वी अंडरस्टैंड दिस आई नीड यू टू अंडरस्टैंड दिस टर्म डॉक टाइप, ठीक है. हमारी पीपीटी का नाम है इंट्रोडक्शन टू HTML5. अब HTML5 क्यों बोल रहे हैं? बिकॉज ऑफ दिस डॉक टाइप एलिमेंट, ठीक है. द वर्जन विच इज बीइंग यूज्ड नाउ इज HTML5 एंड दैट इज बीन डिफरेंशिएटेड विद दिस डॉक टाइप स्टेटमेंट. अब हमारा HTML4 जब तक हम यूज कर रहे थे वी वर नॉट टाइपिंग डॉक टाइप HTML इनसाइड आर HTML डॉक्यूमेंट. हम डायरेक्टली HTML से कोड लिखना स्टार्ट करते थे. बट टू स्पेसिफाई
the web browser that we are using HTML5 properties, we are writing doc type. Now, doc type space document type. ठीक है, doc type का full form होता है document type and it is showing the web browser which version of HTML you are using as a website designer. अगर आप doc type HTML नहीं लिखते हो तो आप HTML5 की properties नहीं incorporate कर सकते हो. You have to write doc type HTML in order to tell your web browser that I am using HTML5 version and I need to incorporate HTML5 properties. हर version अपने साथ एक नई प्रॉपर्टीज लेके आया है HTML का. तो जब हम HTML5 की बात कर रहे हैं, देर आर मेजर यू नो एडिशंस टू HTML5. HTML5 में डायरेक्टली ऑडियो वीडियो इनकॉर्पोरेट करने के लिए स्पेशल टैग्स बनाए गए हैं. इसके अलावा जब एक फॉर्म डिज़ाइन होता है, जैसे आप अगर अपने आपको कभी जीमेल पे आपने रजिस्टर किया होगा तो देर आर यू नो एन न्यूमरस नंबर ऑफ इनपुट फील्ड्स फॉर द यूजर. आजकल हम लोग टेलीफोन नंबर की फील्ड देखते हैं, हम लोग ईमेल एड्रेस की फील्ड देखते हैं, उसके अलावा एड्रेस की फील्ड देखते हैं. ये सब चीज़ें HTML5 के साथ ईजी कर दी गई हैं सो दैट द यूज़र कैन स्पेसिफाई द पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन डायरेक्टली. पहले ऐसा होता था कि टेलीफोन नंबर दिया है, आजकल यू नो बिकॉज एवरीबडी इज यूजिंग द सेलफोन तो HTML5 ने उसको ईजी कर दिया बाय गिविंग द इनपुट टाइप इज इक्वल्स टू टेलीफोन. तो वहाँ पे यूजर सिर्फ टेलीफोन नंबर ही डालेगा एंड विद दैट यूजर को एक यू नो रिस्ट्रिक्शन दिया गया कि यू कैन नॉट टाइप 11 नंबर्स इन दैट, यू विल ओनली टाइप 10 नंबर्स बिकॉज इट इज अ टेलीफोन फील्ड. सो ऑल दीज थिंग्स केम विद HTML5. अब हम लोग बेसिक स्ट्रक्चर समझेंगे. डॉक टाइप HTML मैंने बताया, इट इज डॉक्यूमेंट टाइप HTML एंड इट स्पेसिफाइज द वेब ब्राउजर दैट यू आर यूजिंग HTML5 वर्जन. अब बेसिक स्ट्रक्चर मैं लिख रही हूँ HTML, हेड, बॉडी, HTML. आप बोलोगे मैम ये सब क्या है? तो जैसे हमने फर्स्ट स्लाइड में देखा था, HTML इज अ मार्कअप एक लैंग्वेज. ठीक है, यहाँ थोड़ा और अच्छे से समझते हैं. HTML टैग्स आर नथिंग बट द कीवर्ड्स एनक्लोज्ड विद इन द एंगुलर ब्रैकेट्स. एंगुलर ब्रैकेट्स क्या है? दीज आर एंगुलर ब्रैकेट्स. तो जो भी आप एंगुलर ब्रैकेट के अंदर लिखते हो दैट बिकम्स अ टैग. ठीक है, इसीलिए हम HTML को मार्कपिंग लैंग्वेज बोलते हैं, मार्कपिंग लैंग्वेज. ठीक है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी वॉज दैट टैग्स आर नॉट केस सेंसिटिव. अब केस सेंसिटिव मतलब क्या? अगर आप सी के साथ काम कर रहे हो, C++ के साथ काम कर रहे हो, तो जैसा आपने कोड लिखना स्टार्ट किया है, यानी देखो यहाँ पे मैंने डॉक टाइप HTML एंटायरली कैपिटल लेटर्स में लिखा है, उसके बाद जब मैं यहाँ आती हूँ तो आई हैव रोट HTML इन स्मॉल लेटर्स, स्मॉल अल्फाबेट्स. सो दैट मीन्स दैट इट इज नॉट केस सेंसिटिव लैंग्वेज. केस सेंसिटिव मतलब अगर आप लोगों ने कैप्चा कहीं पे अपने आप को रजिस्टर करते समय यू आर यू नो सपोज टू एंटर द कैप्चा देयर, और कैप्चा में ऐसा होता है कि जिस लेटर फॉर एग्जाम्पल इफ इट इज कैपिटल वाई यू नीड टू टाइप कैपिटल वाई अनलेस आपका वो जो भी आप वेबसाइट पे जहाँ पे भी रजिस्टर हो रहे हो वो रजिस्टर नहीं होता है. सो दैट इज कॉल्ड एज केस सेंसिटिव, मतलब जैसा दिया है वैसा ही लिखना है. बट HTML सेज दैट इट इज नॉट केस सेंसिटिव, यानी इधर यू कैन राइट इट इन ऑल कैपिटल लेटर्स और यू कैन राइट इट इन ऑल स्मॉल लेटर्स, इट डजेंट मैटर टू HTML. ठीक है, नाउ एवरी HTML पेज इज एनक्लोज्ड विद इन, फर्स्ट थिंग जो आप अंडरस्टैंड करोगे कि HTML का डॉक्यूमेंट हमेशा HTML डॉक्यूमेंट के साथ स्टार्ट होता है, HTML टैग के साथ, और खत्म भी HTML टैग के साथ होता है. तो दिस वॉज माई स्टार्टिंग HTML टैग एंड दिस इज माई क्लोजिंग HTML टैग. यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट एवरी डॉक्यूमेंट विल बी हैविंग अ स्टार्टिंग HTML एंड एंडिंग HTML. ठीक है, अगर आप ये HTML क्लोज नहीं करोगे योर कोड विल नॉट बी एग्जीक्यूटेड. उसके बाद आते हैं नेक्स्ट एंटिटी. द पेज इज डिवाइडेड इंटू टू सेक्शंस इंटरनली, दैट इज द हेड सेक्शन एंड बॉडी सेक्शन. अगेन वील मूव बैक एंड वी सी. देखो HTML का पेज दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है. पहला जो सेक्शन है दैट सेक्शन इज हेड सेक्शन एंड सेकेंड इज बॉडी सेक्शन. अब ये चीज ध्यान रखोगे कि हेड सेक्शन इज ऑप्शनल. हेड सेक्शन अगर आप लिखते हो तो भी ठीक है, अगर आप HTML के बाद डायरेक्टली बॉडी लिखते हो तो भी आपका प्रोग्राम रन होता है. सो हेड इज नॉट द मैंडेटरी सेक्शन ऑफ HTML. अब नेक्स्ट इज
Head section contains the title of the document, which is enclosed within the title opening and title closing tag of head opening and head closing tag. अब ये क्या है? अब देखो, मैंने यहाँ पे टाइटल नहीं लिखा है, बट जब अंडरस्टैंड करो कि हेड का यूज क्या है. मैंने बोला हेड ऑप्शनल है, नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा. तो फिर हम हेड को स्पेसिफाई क्यों करते हैं? जब आप कोई भी वेबसाइट को रन कर रहे हो, तब आप देखोगे कि वेबसाइट का जो नाम आता है ना, जनरली वो आपके यूआरएल में, आपने जो भी यूआरएल टाइप किया, www.facebook.com, उसके बाद पेज का नाम, यानी आप होम पे हो या फ्रेंड्स पे हो या जो भी उसके पेज है, तो हर पेज का एक स्पेसिफिक नेम होता है. उस नेम को दिखाने के लिए हम लोग हेड सेक्शन का यूज करते हैं. और नेम को आप प्रिंट कैसे करोगे? इनसाइड दिस हेड टैग व्हाट यू नीड टू राइट इज, यू नीड टू राइट टाइटल ओपनिंग, और टाइटल का नाम लिखोगे यानी पेज का नाम लिखोगे, टाइटल को क्लोज करोगे हेड के अंदर, एंड लास्टली यू विल बी क्लोजिंग द हेड टैग. उसके बाद द एक्चुअल कंटेंट ऑफ द डॉक्यूमेंट इज रिटन इनसाइड बॉडी टैग. मतलब जो एक्चुअल कंटेंट है ना, जो वेब पेज के अंदर डिस्प्ले होगा, दैट वुड बी डिस्प्लेड और दैट वुड बी रिटन इनसाइड द बॉडी टैग. ओके, दिस इज द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ एचटीएमएल. अब हम क्या करेंगे? वी विल सी अ सिंपल सैंपल कोड. मैंने क्या किया है, मैंने नॉर्मल एचटीएमएल अपने एक वेब ब्राउजर में ओपन किया, नोटपैड, और नोटपैड पर लिखा एचटीएमएल बॉडी. मैंने हेड को ऑप्शनल में छोड़ दिया, H1 लिखा. नाउ आई विल टेल यू व्हाट इज H1, H6 एज वी मूव फर्दर, बट सिंपली मैंने H1 लिखा फर्स्ट प्लैनेट, H1 को क्लोज किया, H6 लिखा फर्स्ट प्लैनेट, H6 को क्लोज किया, बॉडी क्लोज किया, HTML क्लोज किया. तो आउटपुट में ये दो चीजें मुझे वेब ब्राउजर में दिखती हैं, फर्स्ट प्लैनेट, ठीक है. दिस इज अ सैम्पल कोड. आप सिंपलेस्ट कोड कैसे लिख सकते हो इसके साथ, ठीक है. दिस इज अ सैम्पल कोड. अब हम एक एक चीज अंडरस्टैंड करेंगे. सबसे पहले अगर मैंने हेड को कैसे यूज करना है, इफ आई वॉन्ट टू शो दैट, सो वॉट आई हैव रिटन, दिस इज अ सैम्पल प्रोग्राम फॉर हेड. मैंने लिखा डॉक टाइप HTML, ठीक है. इसके अंदर HTML टैग वी हैव ओपन, हेड टैग ओपन किया. आई टोल्ड यू कि जो भी वेब पेज का टाइटल मुझे चाहिए, उस टाइटल को मैं यहाँ पे डिस्प्ले कर सकती हूँ विद द हेल्प ऑफ टाइटल टैग. सो टाइटल एंड लर्न HTML, दिस इज नथिंग बट माई लर्निंग HTML पेज. मैंने टाइटल टैग क्लोज किया, हेड टैग क्लोज किया, बॉडी आई हैव केप्ट इट एम्प्टी ब्लैंक इन HTML क्लोज किया. तो जब मैं इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को रन करती हूँ मेरे ब्राउजर पे, तो दिस इज व्हाट आई गेट एज एन आउटपुट. जहां पे आपका यूआरएल होता है वेबसाइट का, वहां पे आपको पेज का नाम लिख के आएगा. नाउ दिस इज हेड डॉट HTML, ठीक है. सो हेड डॉट HTML यानी दिस इज नथिंग बट आपने जो भी हेड में लिखा है, दैट कम्स अंडर, दिस इज माई हेड पेज, सो दैट कम्स अंडर योर पर्टिकुलर प्रीव्यू, दैट इज हेड डॉट HTML. से यू कैन सी लर्न HTML यहाँ लिख के आ रहा है, दैट मीन्स दिस वॉज माई पेज नेम लर्न HTML. तो यहाँ आउटपुट में दो चीजें दिख रही है, पहला पेज का नाम लर्न डॉट लर्न HTML, और हेड डॉट HTML मतलब मैंने ये प्रोग्राम को हेड डॉट HTML से सेव किया था, इसलिए मुझे URL में मेरा पेज का नाम दिख रहा है, ठीक है. एंड यहां पे आई कैन सी व्हाट आई हैव रिटन इनसाइड द टाइटल टैग. क्लियर? नेक्स्ट वी विल अंडरस्टैंड कि बॉडी कैसे डिस्प्ले होती है. अगेन आई हैव रिटन अ स्मॉल कोड फॉर बॉडी सेक्शन. सो डॉक टाइप HTML, HTML हेड, टाइटल में मैंने सेम रहने दिया लर्न HTML, टाइटल टैग क्लोज, हेड टैग क्लोज, बॉडी टैग ओपन. इसमें मैंने H1 लिया, आई विल टेल यू H1 इज हेडिंग 1. That is the tag. We learn what are the different headings inside HTML. So, मैंने H1 का tag लिया, my first web page. H1 को close किया. उसके बाद मैंने P tag लिया. P stands for paragraph tag. We'll be learning this in the next classes. उसके बाद मैंने content लिखा, एक small, you know, 2-line का content लिखा paragraph tag के अंदर. Body tag close किया, HTML tag close किया. So, when I write this in my notepad and if I try to execute this program, what output would I'll be getting is this. Now see, मैंने इस page को save किया, यानी ये जो मैंने code लिखा था, sorry. So this was my body code. So मैंने इस particular page को body.html के नाम से save किया था. So in my output, I am getting body.html. Learn HTML is my name of the
page or title of the page, that is learn html. So again learn html can be shown here. Uske baad dekho my first page. Ab ye kahan se aaya? Ye yahan se aaya, h1 se, my first page. Aur ye lorem ipsum dollar sit emit, this is been written here. You can see this is what you get as an output of your particular web page. I hope how you write head and body section is clear to all. Iske baad hum log ek aur cheez understand karenge that what are the attributes. HTML aata hai attributes ke saath. ठीक है, एट्रीब्यूट्स मतलब अगर मैं इंग्लिश लैंग्वेज में बात करूं तो किसी भी चीज की अगर यू नो स्पेसिफिकेशन मुझे बतानी है कि इस चीज को ऐसे नहीं ऐसे किया जाए. फॉर एग्जांपल सबमिट बटन, बहुत सारे वेबसाइट्स पे देखे होंगे आपने कि सबमिट बटन्स यूजुअली ब्लू कलर से डिस्प्ले किया जाता है, व्हेन यू क्लिक इट उनका कलर चेंज हो जाता है. तो दैट सबमिट इज कमिंग विद अ स्पेसिफिकेशन दैट इट इज ऑफ ब्लू कलर. You know that is उसकी विशेषता, किसी भी चीज की विशेषता. When I say that is nothing but the attribute of that particular thing. So HTML also comes with an attribute thing. Now what is an attribute? An attribute defines a property of an element. यानी एक tag क्या attribute, क्या specification consist करता है, that is nothing but the attribute. Attribute को लिखते समय we need to understand कि हमको attribute की value भी specify करनी पड़ती है. जैसे मैंने बोला submit button का color जो है, color is the attribute और उसकी value होगी blue. क्लियर. सो एट्रीब्यूट इज नथिंग बट एट्रीब्यूट एंड वैल्यू का पेयर होता है. यू राइट द एट्रीब्यूट, एट्रीब्यूट इन द केस इज कलर एंड उसकी वैल्यू इज फॉर एग्जाम्पल ब्लू. सो एट्रीब्यूट एंड कलर पेयर्ड थिंग. समथिंग वी नीड एडिशनल इन्फॉर्मेशन विद अ टैग. हर टैग के साथ आपको उसका स्पेसिफिक एट्रीब्यूट स्पेसिफाई करना पड़ता है. ठीक है, एट्रीब्यूट प्रोवाइड्स एडिशनल इन्फॉर्मेशन अबाउट दैट एलिमेंट. एज आई टोल्ड यू, एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन ऑफ दैट एलिमेंट. एंड एट्रीब्यूट इज ऑलवेज स्पेसिफाइड the start tag. Now this is the thing you need to understand. अगर मैं यहां आती हूं and if I say कि मैंने यहां h1 लिखा है, ठीक है, हमारे output में ये जो h1 है ये black color में display हो रहा है, my first web page. अगर मैं चाहती हूं ये black नहीं red color में display हो, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये starting head tag में यहां पे लिखना पड़ेगा color is equals to red. तो एट्रीब्यूट बोल रहा है कि जब भी आपको एट्रीब्यूट स्पेसिफाई करना हो तो हमेशा स्टार्टिंग टैग के साथ आप एट्रीब्यूट को स्पेसिफाई करोगे. एंड यूजुअली इट कम्स विद अ पेयर्ड थिंग दैट इज नेम एंड वैल्यू. नेम में कलर या बैकग्राउंड कलर या फॉन्ट का साइज, एनीथिंग कैन बी दी नेम, और उसका वैल्यू आपको असाइन करना पड़ता है व्हेन वी टॉक अबाउट एट्रीब्यूट्स. नाउ दिस इज अ सैम्पल कोड ऑफ एट्रीब्यूट. अगेन मैंने डॉक टाइप html लिखा, दैट मींस दिस इज माय html वर्जन 5. html टैग ओपन, हेड टैग ओपन, हेड टैग के अंदर मैंने लिखा टाइटल टैग एंड अलाइन एट्रीब्यूट एग्जांपल. टाइटल टैग को क्लोज किया, हेड टैग को क्लोज किया, बॉडी टैग ओपन किया. बॉडी टैग में मैंने तीन पैराग्राफ टैग यूज किए, ठीक है, और तीनों को एक एट्रीब्यूट असाइन की. एट्रीब्यूट मतलब अलाइनमेंट, यानी इस पैराग्राफ टैग में जो भी कंटेंट लिखा है दैट शुड बी अलाइंड लेफ्ट, मतलब वेब पेज के लेफ्ट साइड में दिखना चाहिए. सेकेंड पैराग्राफ में मैंने सेम लिखा बट अलाइन की जो वैल्यू ली वो लिखी सेंटर, यानी सेकेंड पैराग्राफ टैग में जो कंटेंट मैं दिखा रही हूँ दैट शुड बी डिस्प्लेड इन द सेंटर ऑफ द वेब पेज. इन द सेम मैनर मैंने थर्ड पैराग्राफ टैग लिखा, उसके लिए अलाइन एट्रीब्यूट यूज किया एंड द वैल्यू आई रोट इज राइट, दैट मीन्स राइट ऑफ द वेब पेज. बॉडी टैग क्लोज किया, HTML टैग क्लोज किया. And when I run this particular output, तो मुझे ये दिखता है, देखो first paragraph on the left, second paragraph in the center, third paragraph in the right. This is the complete, you know, basic of HTML. तो जैसे जैसे slides हमने देखी है we understood कि HTML क्या है, HTML का basic structure क्या है, आपको लिखने के लिए क्या क्या जरूरी है. You require one text editor, that's it, and a web browser on your particular PC. Other than that you don't require any software. लिखते कैसे हैं, basic structure है HTML opening, HTML closing. उसके अंदर there are two internal sections, head and body. Head is an you know executing, यानी you can exclude that thing, it is not a mandatory thing, but body is mandatory. Head में there is one tag again incorporated, that is called as title tag, and that is being used to give name to your web page.
क्लियर, बॉडी में हम वो कंटेंट दिखाते हैं जो हमको एक्चुअली यूजर को दिखाना है हमारे वेब पेज में. आई होप यू ऑल अंडरस्टूड दिस. इन द लाइव सेशन वील कोड द प्रोग्राम एंड आई विल शो यू हाउ द एक्चुअल कोडिंग इज डन. थैंक यू चिल्ड्रन.